यह गरीब किसान झोपड़ी के पास बैठकर खाना खा रहा होता है। तभी दो अमीर औरतें किसान का मजाक उड़ाने लगती हैं और किसान रोने लगता है। फिर एक दिन तोता एक सोने का अंडा लाकर किसान को देता है। किसान अंडे को जमीन में लगा देता है। अगले दिन वहाँ एक जादुई पौधा उगता है और फिर उसमें हजारों किंडर जॉय लगते हैं। किसान उन्हें ट्रक में भरकर बाजार में बेचता है और अमीर हो जाता है। लेकिन एक दिन किसान मर जाता है। बेचारा तोता रोने लगता है। फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।